दोस्तों आज हम बात करेंगे एस्कोरिल एलएस ड्रॉप्स के बारे में, जो मेनली छोटे बच्चों के लिए प्रिस्क्राइब की जाती है और इसे ग्लेनमा कंपनी बनाती है। इसका यूज़ छोटे बच्चों में खांसी, सांस लेने की दिक्कत, चेस्ट कंजेशन और वीजिंग जैसी प्रॉब्लम्स में होता है। इससे बच्चों को रात को सही से नींद आती है और दिन में भी उन्हें कंफर्ट फील होता है। इसमें लिवोसल्बुटामॉल होता है जो सांस की नलियों को खोलने में हेल्प करता है, जिससे बच्चों को सांस लेने में आसानी होती है। एम्ब्रोक्सोल चिपके हुए बलगम को पतला करता है ताकि वो इजीली निकल जाए, और गुआफेंसिन खांसी के साथ जमे हुए बलगम को धकेल कर बाहर निकालने में भी मदद करता है। इसका यूज़ करने से पहले डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर लें, क्योंकि इसकी डोज चिल्ड्रन की एज और वेट पर डिपेंड करती है। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।